ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ। ତୁମକୁ କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯିବ ଏବଂ ତୁମକୁ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ତୁମ କ୍ୟାଲ୍କ ସିଟ୍ରେ ସେହିଗୁଡ଼ିକର କିପରି ଉତ୍ତର ଦେବ ତାହା ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲି ଦେଖାଇବାକୁ ହେବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷାର ନିୟମଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା। ଏହି ପରୀକ୍ଷା ପାଇଁ 45 ମିନିଟ୍ ସମୟ ଦିଆଯିବ। ତୁମକୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯିବା ପରେ ତାହାକୁ କିପରି କରିବ ତୁମକୁ ଦେଖାଇବାକୁ ହେବ। ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଏବେ ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଏବେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ମାର୍କ ସିଟ୍ ତିଆରି କର ଯେଉଁଥିରେ 5ଟି ଛାତ୍ରଙ୍କର ନାମ ଏବଂ ସେମାନଙ୍କର 5ଟି ବିଷୟର ମାର୍କ ରହିବା ଆବଶ୍ୟକ। ତାପରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଟାଇଟଲରେ ଟୋଟାଲ ମାର୍କ ଲେଖି ଗୋଟିଏ କଲମ ତିଆରି କର ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଏହି କଲମରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଛାତ୍ରର ଟୋଟାଲ ମାର୍କ କିପରି ପାଇବ ଦେଖାଅ। ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ପାଇଁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ତୁମର ଉତ୍ତରକୁ ମିଳାଅ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଟୋଟାଲ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଛାତ୍ରଙ୍କର ଆମକୁ ସେମାନଙ୍କର ମାର୍କ ଗୁଡ଼ିକୁ ମିଶାଇବାକୁ ହେବ। ଏଥିପାଇଁ ଆମେ ସମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏବେ ସମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ଏଇଠାରେ H2 ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ଏଇଠାରେ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଚିହ୍ନ ଦିଅ ପ୍ରଥମେ। ଏହାପରେ ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କର SUM। ତାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ ଆରମ୍ଭ କର। ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 9 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ଏହାପରେ ନମ୍ବର ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକୁ ତୁମେ ମିଶାଇବାକୁ ଚାହୁଁଛ। ଏବେ ଏଠାରେ ପ୍ରଥମ ଛାତ୍ରଙ୍କର ସବୁ ସବଜେକ୍ଟର ମାର୍କ ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ସିଲେକ୍ଟ କରାଯାଇଛି। ତାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର। ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 0 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ଏହାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଠାରେ ପ୍ରଥମ ଛାତ୍ରର ଟୋଟାଲ ମାର୍କ ଆସିଯାଇଛି H2 ସେଲ୍ରେ। ସେହିପରି ଅନ୍ୟ ଛାତ୍ରଙ୍କର ଟୋଟାଲ ମାର୍କ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ H2 ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏଇଠାରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁ ପାଖରେ ତୁମର କର୍ସରକୁ ରଖ ଏବଂ ବାମ ବଟନ୍କୁ ଦବାଇ ରଖି ତଳକୁ ଟାଣ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ଛାତ୍ରଙ୍କର ଟୋଟାଲ ମାର୍କ ଏଠାରେ ଆସିଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ନେମ୍ କଲମର ସବୁ ନାମଗୁଡ଼ିକୁ କ୍ୟାପିଟାଲ ଅର୍ଥାତ୍ ବଡ଼ ଅକ୍ଷରରେ କିପରି କରିବ ଦେଖାଅ ଏବଂ ଏହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କର। ଯଦି ଏହା କରିବା ପାଇଁ ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓର ସାହାଯ୍ୟ ନିଅ। ବର୍ତ୍ତମାନ ନେମ୍ କଲମରେ ଲେଖାଯାଇଥିବା ନାମଗୁଡ଼ିକୁ କ୍ୟାପିଟାଲ ଲେଟର ଅର୍ଥାତ୍ ବଡ଼ ଅକ୍ଷରକୁ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ପ୍ରଥମ କଲମ ଅର୍ଥାତ୍ ନେମ୍ କଲମକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏଥିରେ ଥିବା ସବୁ ନାମଗୁଡ଼ିକୁ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାପରେ ତୁମର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର।
एहा परे एहिठारे चेंज केस पाखकु तुमर कर्सर को नियो एहा परे सेठर थिबा अपर केस ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा नाम गुड़िक बड़ अक्षर अर्थात कैपिटल लेटर हो जाइछि। वर्तमान तुम्हें तुमर टेबुल रे थिबा डाटा पाई किपरि गोटे चार्ट तैयारी करिबो देखाओ। सठिक उत्तर पाई एही वीडियो को देख एवं तुमर उत्तर को एहा सहित मिलाओ। वर्तमान तुमर डाटा गुड़िक पाई चार्ट तैयारी करिबा पाई प्रथमे तुम्हें तुमर डाटा गुड़िक सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। तापरे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे सेठर थिबा चार्ट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो एठा गोटे बॉक्स ओपन होउछि एवं बाम पाखरे गोटे चार्ट आसुछि। ए चार्ट ठीक ग्राफ भली एबे एठारे विभिन्न प्रकार चार्ट रो टाइप रहिछि तुम्हें एठारे क्लिक करी ताकु चेक कर परिबो ता इठारे बाम पटर आसुछि। एबे एठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि तुम्हें एठारे फिनिश कर परिबो किंबा नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कले तुम्हें एठारे डाटा रेंज आसुछि। एठारे तुम्हें डाटा सीरीज इन रोज को क्लिक करी तुम्हें या को चेक करी परिबो या किपरि होउछि से भली एठारे देखा जाउछि। बाम पाखरे तुम्हें ग्राफ रे देखि परिबो जों भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे तुम्हें जदि एठारे चेक करुछो तो तुम्हें देखि परिबो लीजेंड गुड़िक डाहाण पाखरे अछि नाम गुड़िक एवं एहारो ग्राफ बाम पटरे अछि। से भली जदि डाटा सीरीज इन कॉलम करुछो तेबे से अनुजाई ग्राफ होई जाउछि। एबे आउ थरे नेक्स्ट उपर क्लिक कर। एबे इठारे डाटा सीरीज रे तुम्हें देखि परिबो इठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही जेमती कि रोल नंबर हिंदी इंग्लिश एबे इठारे एड करि परिबो किछि किंबा रिमूव करि परिबो। एबे आउ थरे नेक्स्ट उपर क्लिक कर। एबे इठारे तुम्हें देखि परिबो चार्ट एलिमेंट रहिछि जोठारे तुम्हें देखि परिबो लीजेंड गुड़िक एबे वर्तमान डाहाण पाखरे अछि। जदि तुम्हें याकु टॉप उपरे क्लिक करुछो तेबे लीजेंड गुड़िक ऊपर को आसी जिवो। से भली जदि तुम्हें बॉटम उपरे क्लिक करुछो तुम्हें देखि परिबो लीजेंड गुड़िक तळ को आसी जाउछि। एबे फिनिश उपरे गोटे थर क्लिक कर। एबे तुमर चार्ट एठारे तैयारी होई जाइछि। जदि तुम्हें एहा उपरे क्लिक करुछो तुम्हें देखि परिबो एठारे सबुज रंगर डॉट आसुछि एहा को तुम्हें तुम इच्छा अनुसार जगह को नहीं परिबो तुमर ग्राफ को एवं जदि एहा उपरे क्लिक करुछो एठारे नीलो रंगर डॉट आसुछि एहा को व्यवहार करी तुम्हें तुमर चार्ट को तुमर सीट रो जेकोणसी स्थान को नहीं परिबो किंबा यार साइज को बढ़ाई परिबो किंबा कमाई परिबो। वर्तमान प्रत्येक छात्र को गोटे ग्रेड दियो ताहा ए किंबा बी हेबा दरकार एवं एहा को तुमर शिक्षकक द्वारा चेक कराओ। एबे सठिक उत्तर पाई एही वीडियो को देख एवं एहा को तुमर उत्तर सहित मिलाओ। वर्तमान छात्र मानकु ग्रेड देबा पाई ए किंबा बी आमे इफ फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा। एथि पाई एठारे आई टू सेल को सिलेक्ट करो एवं फॉर्मूला पाई एठारे प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो तापर टाइप करो इफ आई एफ एवं तापर ब्रैकेट आरंभ करो
एबे एठारे गोटे वैल्यू टाइप करो एथि पई तुम्हें टोटल वैल्यू को सिलेक्ट करो एठारे एच टू सेल को सिलेक्ट करो एवं गोटे कंडीशन दियो जदि एच टू सेल ग्रेटर देन एवं गोटे वैल्यू टाइप करो एठारे तुम्हें 330 टाइप करि परिबो जो भाई वीडियो रे टाइप करा जाए छी जदि एच टू सेल 330 रु अधिक तेबे एथि पई सेमी कोलन टाइप करो तापरे एठारे कंडीशन दियो जदि एच टू सेल 330 रु अधिक तेबे इनवर्टर कमा मध्ये रे एठारे ए टाइप करो अर्थात ए ग्रेड अन्यथा एथि पई प्रथमे सेमी कोलन दियो तापरे इनवर्टेड कमा मध्य रे इठारे टाइप करो बी जदि एच टू सेल 330 रु अधिक तबे ए अन्यथा बी अर्थात बी ग्रेड या परे ब्रैकेट को क्लोज करो या परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा तुम्हें देखि परिबो वीडियो रे देखा जाइथियो भली इठारे ग्रेड आसिला ए कारण तुम्हें इठार चेक करी परिबो यहाँ पर क्लिक करी तुम्हें सिलेक्ट करथिबा टोटल मार्क एच टू सेल यहाँ होची 332 एवं 330 रु यहाँ अधिक तेणु ए ग्रेड यहाँ आसिला एवं जदि यहाँ 330 रु कम होइथांता तेबे बी आसथांता एबे अन्य सेल गुड़ी करे ग्रेड पाइबा पई एठारे तुम्हें तुम्हारा कर्सर को रखी तल को टाण जो भाई वीडियो रे टणा जाए यह द्वारा अन्य छात्र मानकर ग्रेड एठारे आसीजीव एही भली भावरे तुम्हें इफ फॉर्मूला को व्यवहार करी तुम्हें ग्रेड दे पारिबो छात्र मानकु। वर्तमान तुम सीट रे गोटिए नुआ सेल रे कनेक्ट एट द रेट ऑफ कंप्यूटर शिक्षा डॉट ओआरजी टाइप करो एवं तापरे गोटिए फॉर्मूला साहाज्य रे तुम्हें एट द रेट केते नंबर जगह रे अछि जणाओ तुम्हारा उत्तर को तुम्हारा शिक्षक को देखाओ एबे पर्यंत जदि किछि असुविधा अछि तेबे एही वीडियो को देख एवं तुम्हारा उत्तर सहित मिलाओ एबे वीडियो रे देखा जाइथिया भली प्रथमे तुम्हें एठारे ईमेल आईडी टाइप करो जहाँ कि अटे कनेक्ट एटा टाइप करो जो भली वीडियो रे टाइप कराई छी कनेक्ट एट द रेट ऑफ कंप्यूटर शिक्षा डॉट ओआरजी यहाँ को टाइप करो कनेक्ट एट द रेट ऑफ कंप्यूटर शिक्षा डॉट ओआरजी यही ईमेल आईडी को तुम्हें टाइप करो एवं यही ईमेल आईडी रु एट द रेट ऑफ क्यों स्थान रे अछि ताहा को पाइबा पई तुम्हें फाइंड फॉर्मूला रा व्यवहार करिबो एथि पई प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे फाइंड टाइप करो एफ आई एन डी तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एबे जेहेतु आम एट द रेट को खोजिबा पई चाहुंछु या को इनवर्टेड कमा मध्ये रे एट द रेट टाइप करो तापरे सेमी कोलन दियो एबे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो कारण एट थ्रू आम एट द रेट रो स्थान बाहर करिया पई जाउछु यहाँ परे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं यहाँ परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो एठारे वैल्यू आसुची 8 तुम्हें चेक कई परिबो एबे एट द रेट ऑफ 8 नंबर स्थान रे अछि यहाँ को तुम्हें चेक मध्य करि परिबो निज तरफ रु एठारे गणि परिबो
कि यह 8 नंबर स्थान रे अछि। एही भली भाबरे तुम्हें फाइंड फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते वी लुकअप फार्मूला रो व्यवहार करी तुम सीट रु कॉलम 2 रो समस्त डाटा को नियो एवं ताहा को तुम्हें सीट 2 रे किपरि देखाइबो ताहा देखाओ। तुम्हारा उत्तर को तुम्हारा शिक्षकों द्वारा चेक कराओ। तुम्हारा उत्तर को मिलाओ जहां यही वीडियो रे देखा जाय छी। वर्तमान कोनसी कॉलम रो डाटा को बाहर करिवा पई तुम्हें वी लुकअप फार्मूला रो व्यवहार करिवो। एथि पई प्रथमे तुम पाखरे थिबा डाटा रु कोनसी गोटे कॉलम को तुम्हें सिलेक्ट करो। एबे नेम कॉलम को सिलेक्ट करो। नेम कॉलम रे लिखा हितवा डाटा को अर्थात नाम गुड़ी को तुम्हें डर सिलेक्ट करी यहा को कॉपी करी एही मध्य रु यहा द्वारा तुम्हें वी लुकअप फार्मूला को व्यवहार करी परिबो। एबे तुम्हें केवल नेम लिखा हितवा सेल को सिलेक्ट करो एवं यहा को कॉपी करी शीट 2 को जाई यहा को पेस्ट करो। एबे यहा देखिबा केवल नेम द्वारा जदि आमे वी लुकअप फार्मूला को व्यवहार करूछु तबे कोन हेबो। एबे एथि पई ढरे टाइप करो बी कॉलम रे इक्वल टू वी लुकअप टाइप करो जेम भली वीडियो रे देखा जाई छी। ता परे ब्रैकेट को आरंभ करो। यहा परे इठारे सर्च क्राइटेरिया हिसाब रे इठारे नेम को सिलेक्ट करो। ता परे सेमी कॉलन दियो। यहा परे एरे पई अर्थात जेउ डाटा रु तुम्हें चाहुतिबा डाटा को बाहर करिया पई चाहुछो सेथि पई इठारे शीट 1 को तुम्हें सिलेक्ट करो एवं तुम्हें डाटा को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखाई छी। ए भली बाबरे संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो। ता परे सेमी कॉलन दियो। एहा परे एठारे इंडेक्स टाइप करो अर्थात तुम्हें जेउ कॉलम रो डाटा को पाइवा पई चाहुछो ता टाइप करो ता जेते नंबर रे अछि। एबे तुम्हें एठारे नेम होउछि प्रथम कॉलम रोल नंबर होउछि द्वितीय कॉलम एवं एठारे तुम्हें जेहेतु रोल नंबर कॉलम रो डाटा को बाहर करिया पई चाहुछो तेनु एठारे 2 टाइप करो। तापरे सेमी कॉलन दियो। तापरे सॉर्ट ऑर्डर हिसाब रे तुम्हें एठारे 0 टाइप करो कारण कोनसी एठारे ऑर्डर चेंज करिबा नाही। यहा परे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो शीट 2 रे बी कॉलम रे रोल नंबर रो डाटा गुडी को आसी जाई छी एवं जदि या को पाइया पई संपूर्ण कॉलम रो डाटा को पाइया पई चाहू छो तेबे रोल नंबर सेल को सिलेक्ट करो एवं एही बिंदु पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी तळ को टाणो। एबे तुम्हें देखि परिबो एथिरे कोनोसी भी वैल्यू शो करू नाही किबा देखा जाऊ नाही कारण तुम्हें नेम कॉलम रे नाम गुड़ी को आनी ना हो। तेनु प्रथमे शीट 1 को सिलेक्ट करो एवं सेठारे नेम कॉलम रे थिबा नाम गुड़ी को सिलेक्ट करो एवं ताकु कॉपी करो। यहा परे यहा को नै शीट 2 रे नेम कॉलम रे यहा को पेस्ट करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। यहा द्वारा तुमे देखि परिबो बी कॉलम रे रोल नंबर गुड़ी को आसी जाय छी। तेनु जदि तुमे कोनसी कॉलम द्वारा अन्य कॉलम रो डाटा बाहर करिया पई चाहू छ सही कॉलम रो संपूर्ण डाटा को तुमे कॉपी करबा आवश्यक। एही भली भाबरे तुमे वी लुकअप
ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଚ୍ ଲୁକଅପ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ପ୍ରଥମ ସିଟ୍ର ଦ୍ୱିତୀୟ ରୋର ସମସ୍ତ ଡାଟାକୁ ନିଅ ଏବଂ ତାପରେ ତାହାକୁ ତୁମେ ତୃତୀୟ ସିଟ୍ରେ କିପରି ଦେଖାଇବ ତାହା ଦେଖାଅ ଏବଂ ତାପରେ ଏହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କରାଅ। ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯଦି କିଛି ଅସୁବିଧା ଅଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ତୁମର ଉତ୍ତର ସହ ମେଳାଅ। ବର୍ତ୍ତମାନ କୌଣସି ରୋର ଡାଟାକୁ ପାଇବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏଚ୍ ଲୁକଅପ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର ଡାଟାରୁ ପ୍ରଥମ ରୋକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ଅର୍ଥାତ୍ ଯେଉଁ ଟାଇଟେଲ୍ ରୋ ରହିଛି, ନେମ୍, ରୋଲ୍ ନମ୍ବର, ହିନ୍ଦୀ, ଇଂଲିଶ, ଏହି ରୋକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏହାକୁ କପି କର। ଏହାପରେ ଏହାକୁ ସିଟ୍ ଥ୍ରୀରେ ପେଷ୍ଟ କର। ଏହାପରେ ଏଠାରେ ଏଚ୍ ଲୁକଅପ୍ ଫର୍ମୁଲା ଦ୍ୱାରା ଆଉ ଗୋଟିଏ ରୋର ଡାଟାକୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଏଇଠାରେ ଏ ଟୁ ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଚିହ୍ନ ଦିଅ ଏବଂ ଫର୍ମୁଲା ଟାଇପ୍ କର ଏଚ୍ ଲୁକଅପ୍, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଟାଇପ୍ କରାଯାଇଛି। ତାପରେ ବ୍ରାକେଟ୍କୁ ଆରମ୍ଭ କର। ଏବେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଡାଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଥିରୁ ତୁମେ ରୋର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ସିଟ୍ ୱାନ୍କୁ ଯାଇ ଏବେ ଏଠାରେ ନେମ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ ଏବଂ ତାପରେ ସେମିକଲନ୍ ଦିଅ। ତାପରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଟ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଟ୍ରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ ତୁମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ସେମିକଲନ୍ ଚିହ୍ନ ଦିଅ। ତାପରେ ଇଣ୍ଡେକ୍ସ, ଅର୍ଥାତ୍ ଯେଉଁ ରୋର ତୁମେ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ପାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ଏବେ ଏଇଠାରେ ଆମେ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ରୋର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ପାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ, ତେଣୁ ଏଠାରେ ପାଞ୍ଚ ଟାଇପ୍ କର। ତାପରେ ସେମିକଲନ୍ ଦିଅ। ତାପରେ ସର୍ଟ ଅର୍ଡ଼ର ପାଇଁ ଜିରୋ ଟାଇପ୍ କର। ତାପରେ ବ୍ରାକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର। ଏହାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୃତୀୟ ସିଟ୍ରେ ଏଇଠାରେ ମହିମା ଲେଖାଯାଇଥିବା ପଞ୍ଚମ ରୋର ନାମଟି ଆସିଯାଇଛି ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଯାହାକି ରୋଲ୍ ନମ୍ବର, ହିନ୍ଦୀ, ଇଂଲିଶ, ଏହାର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ଏଠାରେ ଆସିନାହିଁ। ତେଣୁ ଏହି ରୋର ଅନ୍ୟ କଲମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ପାଇବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏଠାରେ ମହିମା ଲେଖାହୋଇଥିବା ସେଲ୍ ଏ ଟୁ ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏହାର ବିନ୍ଦୁ ପାଖରେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ରଖି ତୁମେ ଡାହାଣକୁ ଟାଣ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ସେଲ୍ ଗୁଡ଼ିକରେ ତୁମେ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ପାଇପାରିବ। ଏବେ ଯେହେତୁ ନେମ୍ ଲେଖାହୋଇଥିବା ରୋରେ ଅନ୍ୟ ଟାଇଟେଲ୍ ଗୁଡ଼ିକ ହଟିଯାଇଛି, ଏହାକୁ ତୁମେ ପୁନର୍ବାର ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ। ଏହାକୁ ପୁନର୍ବାର ତୁମେ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା ରୋର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ଆସିଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଏଚ୍ ଲୁକଅପ୍ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ତାପରେ ତୁମେ କଣ୍ଡିସନାଲ୍ ଫର୍ମାଟିଂର ବ୍ୟବହାର କିପରି କରିବ ଦେଖାଅ ଏବଂ ତାହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କୁ ଦେଖାଅ। ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ତୁମର ଉତ୍ତରକୁ ଚେକ୍ କର। ବର୍ତ୍ତମାନ କଣ୍ଡିସନାଲ୍ ଫର୍ମାଟିଂର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ପ୍ରଥମେ ତୁମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ସିଲେକ୍ଟ କରାଯାଇଛି। ଏହାପରେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର।
एहापर यही थिबा कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन पाखकु तुमर कर्सर नहीं गोटे थर क्लिक कर तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें देखि पारिब कंडीशन 1 रे एठारे सेल वैल्यू इज जदि सेल वैल्यू तापर एठारे कंडीशन दे पारिब कंडीशन पई एठारे तुम्हें ग्रेटर देन को सिलेक्ट करो एवं तापर एठारे गोटे वैल्यू टाइप करो जदि सेल वैल्यू एठारे 75 ठारु अधिक तेबे सेल स्टाइल को चेंज करो तुम्हें एठारु चेंज करी परिबो कौनसी गोटे किंबा न्यू स्टाइल उपरे क्लिक कले तुम आगे आउटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें फॉन्ट इफेक्ट्स को क्लिक करो एबे एठारे फॉन्ट कलर पाकर थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं स्क्रॉल बार को व्यवहार करी एही थारु तुम्हें जेकोणसी गोटिए कलर को बाछी पारिबो तापरे इठारे ओके बटन को क्लिक करो एबे कंडीशन 2 ऑप्शन को क्लिक करो या द्वारा यहाँ पर गोटे टिक मार्क आसी जिवो एबे एही थारे सेल वैल्यू इज इठारे आउटे कंडीशन दियो लेस देन अर्थात जदि सेल वैल्यू 75 रु कम हेउछि एठार वैल्यू टाइप करो 75 75 टाइप करो जो भली वीडियो रे टाइप कराई छि द्वितीय कंडीशन ले जदि सेल वैल्यू 75 रु कम अटे तेबे सेल स्टाइल को पई एठारे न्यू स्टाइल ऊपर क्लिक करो एवं एठारे फॉन्ट इफेक्ट्स ऊपर क्लिक करो एवं फॉन्ट कलर को चेंज करो एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी एठारे तुम्हें तुम इच्छा मुताबिक गोटे कलर को सिलेक्ट करी परिबो एवं तापरे एठारे ओके बटन को क्लिक करो यहाँ परे कंडीशन 3 यहाँ को क्लिक करो एदर टिक मार्क आसी जिवो एवं एठारे सेल वैल्यू जदि 7500 समान अटे यार कंडीशन लगा सेल वैल्यू इज इक्वल टू 75 एवं यहाँ को डिफॉल्ट रख अर्थात एथिरे कोनसी परिवर्तन करो नाइ यहाँ परे ओके बटन ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखी परिबो तुम्हें करी थी बा फॉर्मेटिंग अनुजाई तुम्हारा टेबल रे डाटा गुड़ी का कलर चेंज हो जाई छी जेम गुड़ी को 75 रु कम अटे ता लाल कलर हो जाई छी एवं अन्य गुड़ी को तुम्हें देखि परिबो जेम गुड़ी को 7500 समान ता से भले समान अटे एवं अन्य गुड़ी को 75 जे अधिक अटे ता सबुज कलर हो जाई छी ता परे तुम्हें समझते टेबल रे रो हेडर रो फॉन्ट स्टाइल को बदलाई देखाओ जेउते नेम एवं सब्जेक्ट लेखा होई छी एहाकु बोल्ड मध्य करो एहाकु तुम्हारा शिक्षकन को देखाओ एवं सटीक उत्तर जानिया पई एही वीडियो को देखो वर्तमान फॉन्ट नेम को चेंज करिबा पई प्रथमे तुम्हें प्रथम रो रे लेखा जाइथिबा टाइटल गुड़ी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे सिलेक्ट करा जाय छी एहा परे फॉर्मेटिंग बार रे थिबा फॉन्ट नेम ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो एवं सेटर थिबा ड्रॉप डाउन आइकन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो सेठारे विभिन्न प्रकारर फॉन्ट स्टाइल रही छी एही मध्यरो तुम्हें तुम इच्छा मुताबिक जे कोनसी स्टाइल को सिलेक्ट करि परिबो एबे एरियल ब्लैक को सिलेक्ट करा दै छी तुम्हें देखि परिबो एहा पूर्वरो बोल्ड हे अछि जदी तुम्हें कोनसी अन्य स्टाइल सिलेक्ट करूछ एवं एहा को बोल्ड करिया पई चाहूछ तेबे इठारे बी लेखाइथ ऑप्शन ऊपर क्लिक करी तुम्हें ताहा को बोल्ड करि परिबो।
एहिपरि भाबरे तुम्हें फॉन्ट स्टाइल को चेंज करि परिबो फॉन्ट नेम द्वारा। वर्तमान तुम्हें लेखिथिबा ईमेल आईडी को किपरि अलगा करिबो देखाओ एवं उत्तर को तुम्हारे शिक्षक को देखाओ। एबे सठिक उत्तर पाई एही वीडियो को देखो। एबे ईमेल आईडी को अलगा करिबा पाई प्रथमे तुम्हें ईमेल आईडी लिखाइथिबा सेल को सिलेक्ट करो एवं एथिरे स्पेशल कैरेक्टर को अलगा करिबा पाई एही सेल को प्रथमे सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को डाटा मेनू को नेकी जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो। एहा परे सेठार थिबा टेक्स्ट टू कॉलम ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठार तुम्हें देखि परिबो ऑप्शन रहिछि सेपरेटेड बाय एवं तले एठार तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा ईमेल आईडी लिखा जाइछि। एबे एठारे सेपरेटेड बाय रे टैब ऑप्शन को अनसिलेक्ट करो एवं अदर ऑप्शन को क्लिक करो। एबे एठारे तुम्हें स्पेशल कैरेक्टर प्रथमे @ ऑफ को टाइप करो तापर एठे तुम्हें देखि परिबो तले एठारे आगुटे रहिछि डॉट। एबे एठारे कॉमा दियो एवं एठारे डॉट एंटर करो। एहा दर तुम्हें देखि परिबो तुम्हारे ईमेल आईडी तीनोटी भागरे अलगा होई जाइछि। एबे तुम्हें ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारे ईमेल आईडी तीनोटी अलगा अलगा कॉलम रे भाग होई जाइछि जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। एही भली भाबरे तुम्हें टेक्स्ट टू कॉलम ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हारा फाइल को पीडीएफ फॉर्मेट रे सेव करो एवं तापरे तुम्हारा फाइल को सेव करो एवं एहा को तुम्हारा शिक्षक को देखाओ। एबे परवर्ती क्लास रे तुम्हें समस्ते गोटे लिखित परीक्षा देबो जहाँ कि कंप्यूटर शिक्षा द्वारा करा जिबो। जदि कौनसी छात्र एही परीक्षा देबे नहीं तेबे सही छात्र को एही मॉड्यूल पई फेल बोली धरा जिबो एवं परवर्ती मॉड्यूल पई से जाई परिबे नहीं। एही परीक्षा रे तुमको 30 टी प्रश्न दिया जिबो जेउ गुडी को मल्टीपल चॉइस उत्तर सह रहबो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती